हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बिल्कुल अलग ही तरह का नाश्ता। इसके लिए हम लेंगे आधा कप लाल मलका की दाल। इसे हम 5-6 घंटे पानी में भिगो देंगे और उसके बाद हम इसको पीस लेंगे। इसमें मिलाएंगे 1/4 इंच जिंजर, एक ग्रीन चिली, थोड़ा सा धनिया। बहुत ही स्मूथ पेस्ट बनाकर 10 मिनट्स के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। उसके बाद इसमें हम मिला लेंगे थोड़े से मसाले, नमक, लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, थोड़ी सी अजवाइन, गरम मसाला, साथ में भर भर के धनिया आप 1 से 2 चम्मच अच्छे से डालेंगे। अब हम इसको मिलाएंगे थोड़ा थोड़ा पानी डालकर। लगभग 1/4 या 1/5 कप ही 2-3 चम्मच ही पानी डलेगा। तो इसकी एक स्मूथ पेस्ट बनाकर अब पैन को गरम करेंगे और उसे ग्रीस कर देंगे। इसमें मैंने 2 कड़छी भर के डाला है बैटर और फ्लेम को रखा है लो पर। इसे धीरे धीरे चलाते हुए पूरा अच्छे से फैला देंगे। फैलाने के बाद हम इसकी गैस की फ्लेम हाई कर देंगे, क्योंकि ये हम दाल का बना रहे हैं। जब थोड़ा सूख जाए तो थोड़ा सा उस पर तेल डाल देंगे और फिर इसको हम फ्लिप कर देंगे। देखिए हमारा कितना अच्छा फ्लिप हो रहा है, एकदम पतला बना है और बिल्कुल भी ये चिपका नहीं है। दूसरी तरफ से भी फ्लेम को हाई करके हम 1 मिनट के लिए इसे अच्छे से कुक कर लेंगे और इसको वापस पलट देंगे। अब हम इसको और प्रोटीन से रिच बनाने के लिए इसमें डालेंगे ऊपर से पनीर, जो नॉर्मल पनीर होता है उसकी स्लाइसेस, और उस पर थोड़ा सा मसाला डाल देंगे पनीर में टेस्ट लाने के लिए। अब हम इसको पलट देंगे अपना खाने के लिए बढ़िया सा हमारा दाल का चीला, जो प्रोटीन युक्त है, जो ग्लूटेन फ्री है। तो इसे हम हेल्दी डाइट में खा सकते हैं। इसको मैं सर्व कर रही हूँ। ग्रीन चटनी, धनिया पुदीना की चटनी है। एंजॉय द फूड।